नमस्कार दोस्तों, वेलकम टू माय चैनल। आई होप आप स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे, हेल्दी एंड हैप्पी होंगे। प्रभु की कृपा से सबको रहना चाहिए। भाई मेरे सब्सक्राइबर्स ने, मेरी यूट्यूब फैमिली ने मुझे दुखी कर दिया है। मैम आप स्नीजिंग और नोज़ ब्लोइंग चैलेंज करो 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 करो। हालांकि बहुत डिफ़िकल्ट है मेरे लिए करना, बहुत अजीब नहीं लगता है अपना छींकते हुए, सीरियसली। बट ठीक है यार, रिक्वेस्ट इंसान उसी से करता है जिससे करने की उम्मीद होती है। तो मैंने ट्राई किया, पहले मैंने स्निजिंग का डाला था ऑलरेडी चैनल पे। नो डाउट अच्छे व्यू आए थे उस पर, लेकिन बोलते हैं ना, जिस चीज़ में आप अनकंफर्टेबल होते हो उसको करना थोड़ा आपके लिए डिफ़िकल्ट हो जाता है। तो ये भी मेरे लिए थोड़ा डिफ़िकल्ट है, बट मैंने ट्राई किया। एक्चुअली हुआ कि सुबह मैंने लाइव बंद की ना, जैसे ही लाइव बंद भी नहीं हुई थी शायद ढंग से, उससे पहले ही मुझे एकदम छींकें आने लगी सडनली। और जब छींकें आने लगी तो मुझे रिक्वेस्ट एकदम क्लिक हुई कि सब लोग मुझसे रिक्वेस्ट कर रहे कि स्नीजिंग नोज़ ब्लोइंग चैलेंज करो चैलेंज करो चैलेंज करो। तो मैंने कहा चलो मैं आज ही ये चैलेंज बना देती हूँ, तो एटलीस्ट बार बार रिक्वेस्ट का काम ख़त्म हो जाएगा। जो भी मुझे बोलेगा लाइव में या कमेंट में, तो मैं बोल सकती हूँ कि भाई ऑलरेडी चैनल पे मैं अपलोड कर चुकी हूँ और जाकर देख लो कि मैंने कितनी मेहनत करी है छींके मारने के लिए। और बोलते में भी अजीब लग रहा है, मतलब कुछ भी रिक्वेस्ट करते हो ना आप लोग, सीरियसली। बट ठीक है, मैंने ट्राई किया है, जितना बेस्ट मैं कर सकती थी अपनी तरफ से उतना बेस्ट करने का मैंने ट्राई किया है। बाकी आप लोग देखो, बहुत सारा प्यार दो, क्योंकि देखो दोस्तों, मेहनत तो हर चीज़ में होती है। चाहे आप चैलेंजेस दो, आप टास्क दो, या मैं नॉर्मल वीडियो जो मेरा कंटेंट है उस पे बनाऊँ, मेहनत हर चीज़ में होती है। तो जैसे आप रिक्वेस्ट करते हो और उस रिक्वेस्ट पे कोई भी यूट्यूबर आपके लिए अगर कुछ करता है, तो आपसे ये उम्मीद तो ज़रूर करेगा ना कि आप उसकी हेल्प करो, आप उसको शेयर करो, उसकी वीडियोस को लाइक करो, कमेंट में उसका हौसला बढ़ाओ कि आपने सही किया कि नहीं किया, कि क्या कमी रह गई, आप वो भी बता सकते हो। क्योंकि उससे क्या होता है, हमें सीखने को मिलता है। कई बार हमारे सब्सक्राइबर हमें इतना कुछ सिखा देते हैं ना, जिन चीज़ों की हमें नॉलेज भी नहीं होती ना, वो भी हमें उनके सिखाने से सीखने को मिलता है। तो कहीं ना कहीं आप हमारी फैमिली है, मेरी एक यूट्यूब फैमिली है, बहुत प्यारी फैमिली है, बहुत प्यारे मेरे फैमिली मेम्बर है, बहुत सारे भाई है, बहुत सारी बहनें हैं, बहुत सारे छोटे बहन भाई हैं। तो मुझे मेरी फैमिली से बहुत प्यार है और उन्हीं के लिए मैं ये चैलेंज लेके आई हूँ। क्योंकि संगीता जी हो गई, विजय जी हो गए, और भी काफ़ी सारे लोग हैं जिन्होंने रिक्वेस्ट की है। तो फाइनली ये वीडियो मैं अपलोड कर रही हूँ, आप लोग ये वीडियो देखो और बहुत सारा प्यार दो। थैंक यू सो मच। Hey!